बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अस्हाबि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सल्लि अलैहि। मुअज़्ज़िज़ सामीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम एक मरतबा फिर सूरह फातिहा के एक बड़े ख़ूबसूरत अमल और उस एक मज़मून के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें सही मानों में हक़ सच बयान करने की और आपको सुनकर उस पर अमल पैरा होकर दूसरों तक पहुँचाने की सआदत और तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। फ़रमाया कि जो कोई शख्स वजउल मफ़ासिल और कर्म दमाग के अमराज़ के अंदर मुब्तला हो। वजउल मफ़ासिल किसको कहते हैं? वजउल मफ़ासिल कहते हैं किसी बंदे को केरा पड़ता हो। केरा पड़ने से मुराद यानी कि एक बंदे को नज़ला और ज़ुकाम की शिकायत रहती हो, जिसकी वजह से वो उसके दिमाग के अंदर से वो जो कतरात हैं वो उसके यूं वो करता रहता और उसके वो अंदर जो है वो हर चीज़ गिरती रहती हो और वो उसका ज़ुकाम जो है वो ख़त्म होने का नाम ना लेता है और वो केरा जो है वो गिरता रहता है, जिसकी वजह से उसके सर के अंदर भी जो है वो दर्द रहती है। बाज़ुकात सर के ये पीछे वाले हिस्से में बहुत ज़्यादा दर्द रहती है, बाज़ुकात यहाँ पर दर्द रहती है। तो फरमाया कि कर्म दमाग के अमराज में मुब्तला हो और किसी भी तरह से आराम ना आता हो, इलाज मुआलजा बहुत करवा लिया और उसे फिर तंग आ चुका हो, तो उसके लिए सूरह फातिहा पढ़ना अमराज के लिए शाफ़ी इलाज है। ऐसा ही एक शख्स, एक मरीज़ हज़रत पीर सैयद मीर अली शाह साहब रहमतुल्लाहि ताला अलैह गोलरा शरीफ वाले आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ और मर्ज़ की शिकायत की। आप रहमतुल्लाहि ताला ने इरशाद फरमाया कि हर नमाज के बाद 7 मरतबा 7 टाइम हर नमाज के बाद 7 मरतबा सूरह फातिहा पढ़कर अपने दाएं हाथ के ऊपर यूं दम करे और उसको मर्ज वाली जगह पर यानी कि यूं पेशानी के ऊपर यूं करके उसको फेर ले, पूरी पेशानी के ऊपर और यूं अपने चेहरे के ऊपर यूं करके उसको फेर ले। तो फरमाया कि जो शख्स ये अमल करेगा इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ उसका वो मर्ज़ जाता रहेगा और वो चंद दिन के अमल से उसका वो मर्ज़ जो है वो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें सही मानों में कुरान और सुन्नत पर अमल पैरा होकर दूसरों तक पहुँचाने की सआदत और तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन।